Good morning, my name is शिवानी मिश्रा and I'm your drawing teacher. So I hope आपको ड्राइंग करना बहुत अच्छा लगता होगा जैसे मुझे लगता है. तो पेंट योर ड्रीम्स. आपकी ड्राइंग से हम चैप्टर नंबर 2 करेंगे बर्ड. तो ये आपका बर्ड है. यहाँ पीछे जो टेक्सचर दिए हुए हैं जैसे डॉट वाला टेक्सचर है, ये यहाँ पे वुड में देखिए लाइन वाला टेक्सचर है और पीछे ऐसे अजीब सी लाइन वाला टेक्सचर है ना. ये पीछे जो आप टेक्सचर देख रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग हमें उनमें से कोई भी टेक्सचर अप्लाई करके हमें इस बर्ड में भरना है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने यहाँ पे कलर्स अपने पसंद के ले लिए हैं. नीचे के ये 4 कलर हैं. बर्ड तो बहुत ही सुंदर सुंदर कलरफुल होते हैं और हर कलर का आजकल बर्ड हमें कहीं ना कहीं देखने मिल जाता है. तो आप इसमें अपने फेवरेट वाले कलर्स फिल कर सकते हैं. देन बर्ड मेरा कंप्लीट है. आप भी इसी तरह बर्ड कंप्लीट करेंगे. यहाँ मैंने ये डॉट वाला टेक्सचर और लाइनिंग वाला टेक्सचर यूज़ किया है. तो सबसे पहले आप हल्के हाथ से उसी कलर को यूज़ करेंगे और पूरे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे. मतलब आपको करने क्रेयॉन्स कलर ही हैं और कोई कलर का यूज़ या फिर एक्स्ट्रा पेन किसी भी चीज़ का यूज़ मत कीजिएगा, इससे आपका बर्ड ख़राब हो सकता है. ठीक है, तो इसी तरह से यूज़ कीजिए. अगर आपको समझ में नहीं आता है कि कैसे टेक्सचर बनाना है, आप अपने बड़ों की हेल्प भी ले सकते हैं और मुझसे भी पूछ सकते हैं. थैंक यू सो मच क्लास.